गाइस, एक बार फिर से स्वागत है हमारे एक ब्रांड न्यू वीडियो में। तो अभी टाइम हो रहा है सुबह के 2:28 और इस टाइम हम चल रहे हैं अपनी गाड़ी का सर्विस कराने, क्योंकि 5000 किलोमीटर चल गया है और अभी तक हम लोगों ने सर्विस नहीं करा है। तो बच्चा पार्टी लोग का जुगाड़ कर रहे हैं। यहाँ खड़ा है अपना गाड़ी और ये दोनों आ गए, स्वैब और सोनू। तो उन लोगों को लेते हैं और चलते हैं। टाइम क्योंकि हो गया है बहुत लेट, तो जल्द से जाना होगा। खाली हुआ तो हो जाएगा, नहीं हुआ तो फिर बाद में होगा। तो देखते हैं। अभी जाने के बाद यहाँ से हमारा डेस्टिनेशन है करीब 10 से 12 किलोमीटर। तो चलते हैं और बाकी का बात हम लोग रास्ते में करते हैं। यहाँ पे थोड़ा ऊंचाई है ना, इसलिए उन लोग को बोला गाड़ी ऊपर लेके जाने के लिए। हम वहाँ से बैठेंगे। ये दोनों बच्चा पार्टी है, लेकिन है काफ़ी तेज़। इन लोग को गाड़ी चलाने बहुत बढ़िया से आता है। लोग रेडी है, अभी बैठते हैं। गाइस, तो हम लोग पहुंच गए हैं जहां से हम लोगों ने लिया था, कारला होंडा सर्विस सेंटर में। यहाँ पर अपना गाड़ी लगाते हैं और बात करके आते हैं सर्विस का क्या हाल है। हम लोग उस समय जब आए थे ना, यहाँ पे अपना भीड़ बड़ा कम नहीं रहता था। जिसको हम लोग ने गाड़ी लिया, तो ये गाड़ी का काफ़ी ज़्यादा भीड़ बड़ा कम है। यही सर्विस था, मतलब हो गया है एक्सपायर हो गया। हमको जो है ना ऐसा देख करके सर्विस कराना है। गाड़ी लेके है टेस्टिंग के लिए, चला करके देखना है गाड़ी में कुछ प्रॉब्लम है। हाँ, रिपोर्ट देगा क्या क्या लगेगा। और सर्विस चार्ज वगैरह मेरा 700-800 रुपये मेरा एस्टिमेट है, उतना लगना चाहिए। मेरा बाइक का सर्विसिंग स्टार्ट हो गया है। ये है इसका एयर फिल्टर, ऑयल चेंज करना होगा, ख़राब हो गया है। सामने से पीछे से ठीक ठाक है और इधर सारा भी काम चल रहा है इस पर। गाड़ी में मोबिल तो चेंज कराना ही है। ये एयर फिल्टर है, ये रबर ब्रेक्सो रबर ख़राब हो गया है, ये पता नहीं क्या है। और ये फिल्टर है, तो ये अभी सारा गाड़ी में चेंज होना है। तो अभी देखिए और कौन कौन सा चीज़ यहाँ पे घटता है। 3 hours later. गाड़ी का सर्विस यहाँ पे हो गया है इसका कंप्लीट, और ये अभी उधर वॉशिंग में जाएगा। उसके बाद बनेगा बिल, तो देखते हैं बिल में कितना पैसा ऐड हुआ है। पिछले आधा घंटा से अपना बाइक जो है ना धुलने में लगा हुआ है। तो भाई साहब, अपना बिल काफ़ी लंबा चौड़ा बने, मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था। तो अभी यहाँ पे उनको पेमेंट करना है। अभी हम लोगों ने अपना बिल को पेमेंट कर दिया है और अब गाड़ी को लेना है। चला करके देखने के बाद पता चलेगा तब पैसे लिए हैं, बिना पे या फिर नहीं। अपना गाड़ी हो गया है सर्विस और ये अभी ले करके आ रहे हैं। तो अभी चला करके ट्राई करना पड़ेगा गाड़ी कैसा चलता है। वहाँ से वो चला करके लाया था, यहाँ से हम चला करके ले जाएंगे। गाड़ी को चलाने में ऐसा कुछ खास फील नहीं आ रहा है, क्योंकि इसमें ऐसा कुछ खास प्रॉब्लम नहीं था। मतलब खास का कोई प्रॉब्लम ही नहीं था, बट इसको एज अ नॉर्मल सर्विस कराना था, क्योंकि 5000 किलोमीटर चल चुका था। लेने के बाद सिर्फ हम लोगों ने इसको एक सर्विस कराया था, जो 400-450 किलोमीटर पे था। मतलब पूरा 500 किलोमीटर पे भी नहीं था। तो जो भी है, एक बार सर्विस हो गया है। मतलब आगे और 2-3-4 हज़ार किलोमीटर पे सर्विस कराएंगे इसको। तो अभी इसको लेकर के घर चलते हैं। शाम होने वाले हैं, मतलब सनसेट हो गया है और इधर का नज़ारा मस्त लग रहा है, पहाड़ टाइप पे दिख रहा है। तो यहाँ पे भी गाड़ी खड़ा है और यहाँ से हम लोग निकलते हैं घर। टाइम बहुत हो गया।
अभी हम लोग गाड़ी का सर्विस करा करके लाए थे और अभी इसी पे हम लोग कोटा ढो रहे हैं। राशन वाला जो मिलता है ना, वही राशन ले करके जाना है। गाड़ी आ गया है, गाड़ी को यहाँ लगा देना है और ये गाड़ी निकलेगा अब कल। तो आज का वॉक को हम लोग अब इसको ले करके जाने का है। तो फाइनली गाइस आज का सारा काम कंप्लीट करके हम आ गए हैं घर पे। अभी खड़े हैं अपने घर के छत पे और वहाँ मेरी नानी और मेरे नाना लोग मच्छर भगाने का दवाई का उपाय कर रहे हैं। हमारे छत से मौसम देखिए कितना मस्त हो रखा है। वहाँ पे सनसेट हो रहा है ना, इसलिए बादल वहाँ पे, तो एकदम इंडिया का मैप बन रहा है। और इस वीडियो को करते हैं हम लोग यहीं पर ख़त्म और आपसे मिलते हैं एक नई वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय। मेरा जी करदा कपताना हाथ जल से नचने तो मेरा जी